थैनोस की तरह ये कीड़ा भी चुटकी बजाकर किसी की भी जान ले सकता है। मतलब ये छोटा सा क्रिएचर इतना खतरनाक है कि नेवी वाले भी इससे टेंशन में आ जाते हैं। दरअसल ये एक समुद्री झींगा है जिसे पिस्टल श्रिम्प भी कहते हैं, क्योंकि जब ये झींगा समुद्र में चुटकी बजाता है तो इसकी आवाज किसी पिस्टल की गोली की तरह निकलती है और 60 मील प्रति घंटा की स्पीड तक जा सकती है। तुम इस बात से अंदाजा लगाओ कि एक एरोप्लेन के इंजन की आवाज टेक ऑफ के वक्त 140 से 160 डेसिबल तक होती है। ये आवाज इतनी है कि इससे पास खड़े इंसान के कानों में सीटी बजने लगती है। वहीं इस इत्तू से झींगे की चुटकी में 210 डेसिबल तक की आवाज निकल सकती है। अब सोचो जरा ये कितनी तेज होती होगी। कई बार तो समंदर में नेवी वाले भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि इतनी तेज आवाज कहां से आई, कहीं सबमरीन पे हमला तो नहीं हो गया। और जब ये झींगा चुटकी बजाता है तो पानी में तेजी से एक बुलबुला बनता है जिसका टेम्परेचर 4700 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, जो कि सूरज के टेम्परेचर से बस थोड़ा सा ही कम है। लेकिन इस सबसे ज्यादा असर इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि ये सब बस कुछ माइक्रो